हेलो दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का फ्रेश और ज़बरदस्त एपिसोड। दोस्तों, आज की वीडियो को स्पॉन्सर किया है दुनिया के राज यूट्यूब चैनल ने। अगर आप दुनिया की सैर का शौक़ रखते हैं और मुख्तलिफ ममालिक और उनके शहरों के बारे में जानना चाहते हैं तो इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इनके चैनल को ज़रूर विज़िट करें। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। फाइनली सारे चूहों का ख़ात्मा आपके भाई ने कर लिया है और आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्तों को वो चूहे भी दिखाऊंगा जिन्होंने हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान किया। और वो दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इन्होंने हमारा नुकसान क्या क्या किया है। दोस्तों, इन चूहों ने हमारे 2 येलो रिंगनेक के बच्चों को एक्सपायर किया, उनको खाया और उसके बाद शेड के ऊपर से निकलते थे रात के वक्त और इस कॉलोनी में भी चले गए। और यहाँ पे उन्होंने अल्बिनो रेड आइज़ की एक फ़ीमेल है, उसके सर को काफ़ी ज़्यादा ज़ख्मी किया। आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ अगर वो फ़ीमेल बाहर हुई तो। जी बिल्कुल, वो देखें दोस्तों, वो बाहर ही खा रही है अभी। ये देखें, इस फीमेल को भी इन्होंने बहुत ही ज़्यादा मारा है। ये अपने चिक्स के ऊपर बैठी हुई थी और ये चिक्स से उठी नहीं। कुछ फीमेल्स की आदत होती है कि वो बच्चों से उठती नहीं है, तो इस फीमेल को बैठे हुए इन्होंने इसके सर को काफ़ी जो है खा लिया है। और ये किसी बर्ड ने नहीं मारा, ये चूहे ने ही इसके ऊपर हमला किया है। तो उसके बाद मैंने सोचा कि नहीं यार, अब इनका हल जो है वो करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। इन्होंने शेड को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाया, आपको मैं वो भी दिखाता हूं। ये नीचे आप देखें, हर तरफ आपको थर्मापोल के पीसेस जो है वो नज़र आएंगे। अंदर चल कर के दिखाता हूँ। बहुत ही ज़्यादा इन्होंने गंद मचाया हुआ था और जिसको कवर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। ये देख रहे हैं आप थर्मापोल, ये सारी पीछे भी और इन साइडों पे भी आप देख सकते हैं। और ये शापर वगैरह भी ये ऊपर लेके गए हुए थे। और ये देखें दोस्तों, हर तरफ जो है थर्मापोल के पीसीज हैं। और यहाँ पे चिड़ियों ने अपना घोंसला बनाया हुआ था पिछले साल का, और काफ़ी बड़ा घोंसला है। और ये ऊपर जितनी भी थर्मापोल थी दोस्तों, ये साइडों के ऊपर ये सारी की सारी इन्होंने खा ली थी। कह लें कि तोड़ तोड़ के जो है नीचे फेंक रहे थे, जिसकी वजह से शेड में बहुत ही ज़्यादा गंद रहता था और चूहे जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर रहे थे। इन्होंने शेड का बहुत ज़्यादा नुकसान किया है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने समझ दी कि मैंने कह लें कि अपने शेड को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर कर लिया है। और इनको मैंने ख़त्म कैसे किया उससे पहले मैं आपको वो चूहे दिखाना चाहता हूँ। ये देखें दोस्तों, एक चूहा यहाँ पे जो है वो मार के मैंने यहाँ पे ही मरा हुआ है। अब इसको निकालने का तरीका यही है कि ये जाली जो है वो काटनी पड़ेगी और जाली को काटने के बाद ये चूहा जो है वो बाहर आ सकता है। इसके अलावा इसका कोई हल नहीं है। ये यहाँ पे जो है चल रहा था इस लाइन के ऊपर, तो ये दरवाजे का लॉक है, तो मैंने लॉक इसके अंदर ऐसे मारा और वहाँ पे इसकी सीख जो है वो बन गई है। आप देख सकते हैं, एक चूहा ये मरा हुआ है और इसके जो दूसरे बहन भाई हैं वो आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखें दोस्तों, इन दोनों को भी मैंने जो है कुछ दिन पहले ही मारा है। और इनको मारा कैसे है या इनको पकड़ा कैसे है दोस्तों, यहाँ से मैंने अपने शेड को यहाँ से जो है जाली काटी है, सारे शेड की साइड से जाली काट के नीचे की, और छुरी के साथ ये सारी थर्मापोल यहाँ से मैंने काट दी। और जाली लेके आया था मैं, ब्रीक मच्छर वाली जाली, वो मैंने उस साइड पे फंसा दी जहाँ पे रास्ता था। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि रास्ता था कहाँ पे, जहाँ से ये चूहे जो है वो अंदर आ रहे थे और बाहर जा रहे थे। ये देखें दोस्तों, ये देखें, यहाँ पे आपको जाली नज़र आ रही है। ये जगह जो है वो खाली थी सारी। ये शेड के ऊपर जो नीचे वाली जाली है, वहाँ से ऊपर लोहे की चादर तक जो है वो कह लें कि ये स्पेस थी। चूहे जो है वो इस जाली के ऊपर चढ़ते थे और यहाँ से जो है वो शेड के अंदर ऊपर वाली साइड पे छत पे चले जाते थे। और वहाँ पे जाकर के फिर वो अपना उन्होंने बड़ा घर बनाया हुआ था, एक कॉलोनी उन्होंने बनाई हुई थी और वहाँ पे वो अपनी ब्रीड भी कर रहे थे।
और बर्ड्स को भी नीचे आकर के रात को नुकसान पहुंचाते थे, जिसकी वजह से इन्होंने मेरे येलो रिंगनेक के बच्चों को भी मारा। लव बर्ड्स पे ये इस साइड पे हमला नहीं कर पाए क्योंकि इनके केज का फासला थोड़ा कम होता है, तो मैंने सारे के सारे रास्ते इनके बंद कर दिए। और रास्तों को बंद करने के बाद जब चूहे इसके अंदर, आपको मैं दिखाता हूँ फिर ही आपको समझ आएगी। ये देख सकते हैं आप कि यहाँ पे थर्मापोल और एंगल के दरमियान थोड़ा सा फासला है, तो वो फिर उन्हें कोई रास्ता नहीं मिला तो वो यहाँ पे भागते थे, नीचे आने की कोशिश कर रहे थे। तो जो भी यहाँ से मुझे नज़र आता था उसको मैं जो है मार देता था, ऐसी लोहे की सीख के साथ ऐसे मार के तो वहाँ पे छोड़ देता था। और इसके बावजूद भी दोस्तों इस जाली से, ये बहुत ही बारीक जाली है, इस जाली से वो बाहर भी आ जाते हैं। यहाँ से एक चूहा जो है बाहर आके वहाँ पे बैठा हुआ था, उसे मैंने वहाँ से मारा है। तो अल्लाह का शुक्र है लाख लाख कि अभी जो है वो मेरे शेड में चूहों का ख़ात्मा जो है वो हो गया है। बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी और इस वजह से मेरे येलो रिंगनेक जो है वो नहीं चल पाए। और इनके केज भी आपको मैं दिखाता हूँ कि थोड़े आगे किए हैं क्योंकि पीछे काम करना था। शेड में गंदी गंदा, अभी ये सारी सफाई करूँगा और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये मसला जो है वो हल हो गया होगा। अगर ऊपर चूहे हुए तो वो अंदर ही मर जाएंगे जिनसे बाहर नहीं निकला गया, और बाहर से कोई भी चिड़िया या कह लें कि कोई चूहा जो है वो शेड के छत के ऊपर जो है वो नहीं आ सकता, क्योंकि मैंने सारे रास्ते जो है वो बंद कर दिए। और जो थर्मापोल ख़राब थी वहाँ से मैंने काट के नई थर्मापोल जो है वो ऐड कर दी है ताकि मुझे गर्मियों में मसला ना हो। और इसको बाद में मैंने जाली को लोहे की तार के साथ दोबारा से परो दिया। ये देखें आपको टांगे वो जाली को लगे हुए नज़र आ ही रहे होंगे। तो सारी की सारी जाली जो है वो बाद में मैंने वैसे ही बांध दिया जैसे इसे कुछ हुआ ही नहीं है। और थर्मापोल जहाँ से ख़राब थी वहाँ पे मैंने न्यू थर्मापोल भी लगा दी है। तो दोस्तों मैंने तो अपने शेड में चूहों का ख़ात्मा तकरीबन कर लिया। अभी देखेंगे जब इनकी ब्रीड आएगी येलो रिंगनेक की तो पता चलेगा। अल्लाह ना करे कि अभी इसका मसला जो है मुझे दोबारा देखना पड़े, नहीं तो ये सारे शेड को मुझे दोबारा से मच्छर वाली जाली लगानी पड़ेगी और फिर मेरा शेड जो है मुकम्मल तौर पे सेफ़ हो जाएगा। ये थी एक वीडियो जो आप दोस्तों के साथ शेयर करनी थी। और इन चूहों का भी मैंने आपसे कहा हुआ था कि जैसे ही मैं इनको मारूंगा तो आप दोस्तों के साथ इन्हें मैं शेयर करूंगा कि ये चूहे मुझे कह लें कि 30 से 35 हज़ार के पड़े हैं, क्योंकि इन्होंने मेरे येलो रिंगनेक के बच्चों को मारा है। तो इन चूहों ने दोस्तों येलो रिंगनेक के बच्चों को मारा है, काफ़ी नुकसान किया है, तो अब इनको मारना जो है ज़रूरी था। और ये थी छोटी सी वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दिखेगा, इसे क्लिक करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि फ्यूचर में मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो, नए टॉपिक, नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने बर्ड का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।